वो भिवंडी में जाके कह रहे हैं कि अगर आप सत्ता में आते हैं तो मस्जिदें छीन लेंगे मदरसे बंद करवा देंगे देखिए हम सत्ता में तो रह चुके हैं हमने कभी मदरसे बंद नहीं किए लेकिन एक बात है अगर मदरसों में आप जिहादी तैयार करोगे चाहे वो मदरसा रहे या कोई जगह रहे जहां जिहादी तैयार होगा तो वहां पर तो उसको चलने देने का कोई कारण नहीं है बाकी तो हमने कभी मदरसों को बंद नहीं किया जो चल रहे है, जो उल्टा हम लोगों ने तो ये प्रयास किया है कि वहाँ पर मजहबी शिक्षा के साथ साथ गणित की शिक्षा मिले अंग्रेजी की शिक्षा मिले साइंस की शिक्षा मिले देखिए हम बहुत साफ मानने वालों में से हैं कि भारत में रहने वाला जो मुसलमान है वो भी भारतीय है इसलिए हमको उसे देश से थोड़ी निकालना है हम तो इतना ही कहना चाहते कि भाई जैसे आम भारतीय रहता है उसी प्रकार से यहाँ का मुसलमान भी रहे और जो आम भारतीयों को सुविधाएं मिलती है वही सुविधाएं उसको मिले और उसका भी विकास हो क्योंकि दुनिया के सबसे बड़े मुस्लिम देशों में महारा भारत है क्योंकि अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखे तो इतनी बड़ी जनसंख्या है हम कोई मुसलमानों के खिलाफ नहीं हम अपीजमेंट के खिलाफ है कोई वोट की राजनीति करेगा और केवल मुसलमानों की बात करेगा तो नहीं चलेगा बाकी मुझे एक एक वाकया बता दीजिए मैं पांच साल मुख्यमंत्री था एक वाकया मुझे बता दीजिए कि जहां हमने अन्याय किया मुसलमानों पर अन्याय किया नहीं किया हम करेंगे भी नहीं कोई सवाल नहीं उठता किसी मजहब पर मजहब है इस मजहब का व्यक्ति है इसलिए अन्याय नहीं होगा अब कोई गलत बात करेगा तो छोड़ेंगे भी नहीं